दोस्तों उम्मीद करता हूँ जी आप सब खैरियत से होंगे। अच्छा, दूध वाली बकरियाँ आपको दिखाऊंगा, साथ में बच्चों वाली भी। ठीक है, अक्सर आप बोलते रहते हैं हमें दूध वाली बकरियाँ दिखाएं, तो यूट्यूब चैनल पे नए हैं, चैनल को आपने सब्सक्राइब करना है। ठीक है, वीडियो कंप्लीट आपने देखनी है, वीडियो एंड तक देखनी है, तब आपको इंशाल्लाह मज़ा आएगा। सबसे पहले दो बच्चों वाली बकरी है यहाँ पे भाई के पास, से रेट पूछते हैं। तो ठीक हो, क्या रेट है इसका? इसका लाला 1,10,000 1,10,000 नाल दो बच्चे हैं। दो बच्चे दूध दूध नार ताजी सुई दी त्रेन है दूध कितना है? तो 2 किलो दो रोज रोज़ 2 किलो। सही है जी। और भी कोई है दूध वालियाँ, बच्चे वालियाँ, दूध वालियाँ? ये बगैर बच्चे तो नहीं। ए इस तरह कितना दूध है? इस तरह किलो तो सुबह किलो शाम। अच्छा, इस तरह 75,000 अच्छा, सही है, मोल कराने करने अच्छे पूरी झाड़ ना देगा। सही है, सही है। मोबाइल नंबर बोलो। सुना ली ने ए सब तो सस्ती बकरी ने, अगर कोई और कॉल करे तो सामने चैनल तो सही है, ते ओदे वास्ते होवे सी लाला 55,000। नंबर बोलो अपना। नंबर 0348 966 45 43। सही है। और कोई दूध आ लिया है? और दो दे लिया, एक मिनी बकरी ने काली बच्ची पे और बीतल अमृतसरी। इधर आओ, नज़र नज़दीक आओ। मेरे दिलो अच्छा जी, सारी चीज़ें भाई बता रहे हैं। ठीक है, ये बच्चा माशाल्लाह चेक करें, बहुत ही प्यारा बच्चा है। ठीक है, लंबे कान में माशाल्लाह। तो ये कहते हैं जी जो भाई भी अभी कॉल करेगा ना इंशाल्लाह मज़ीद भी डिस्काउंट मिलेगा। बहुत खूबसूरत चीज़ें हैं। ठीक है, ये ब्लैक बच्चा बहुत ही प्यारा है, ये चेक करें माशाल्लाह से, बहुत ही प्यारी चीज़ें हैं। ये किस नाल है? ये इसके साथ है और ये और नाल वाइट के साथ। अच्छा, सही है, सही है। ये नर ने जी देखो शेरू माशाल्लाह खूबसूरत चीज़ ना है है जी, चिट्टी बकरी नाल ने। सही है। ये हमें मोल करने है कदा एकदा कैसे रखी ते 85,000 की फाइनल हो। 85,000 फाइनल है। ये मिनी नाल है काली पट ने। सही है, अमृतसरी ये अब लोग ने तो अमृतसरी ने पे और पंजाबी नस्ल ने मक्खे चीने में क्रॉस है बकरी। सही है, मोल करने हैं 1,10,000 रुपये। सही है। एक कुदरती तौर पे इससे सिंगल देने इस आस्ते ने मिनी ये है। हाँ, सही ये है, मिनी नस्ल होंगी है दुध वाली। सही सही, ठीक है, बकरी को हुण भी टाइम ते 3 पा दुध सही है, ते सही। बच्चा भी नाल देख के बच्चा सुथरा है माशाल्लाह, बच्चे दो हैं दी ने बच्ची दा सही वो बच्चे भी 20 दिन नाले सुइयां ने ते अगर कैसे रखी तो बकरी 9,000 की अस्सी 90,000 रुपये फुल एंड फाइनल। सही, उस तो अलावा है जी पठा बकरे हुण बकरा 45 मंगने किसी 35 देता 4 दिसा सही है। वो जानड़े जोड़ा 45,000 का होवे। ए हाँ ये जोड़ा 45,000 है। ये अल्लाह जानड़ी है कली ये 18 दी होवे सी मोल 22,000 कर सा मंडी है ना। सही है, मंडी सही ये 4 जना अपनी मर्जी का मोल लांदे। बिल्कुल ही गल है। ठीक है, चलो जानड़े कट तो जड़ा दे वो नरमादी जोड़ा मेरे साथ इस तक है इसका। ये पाठा काली हाँ जी, काली पठा दा लाला 28,000 रुपए के इंसान फाइनल मोल कर सा 35। मोल कर सकते हैं फाइनल। ना ना ये दो ये वाला बकरी इस बकरी का लाला 1,30,000 दोनी पाठ सही, दोनी पाठ एक भी मंगने फाइनल बकरी देनी है 90,000। 90,000 रुपये। इस तो पाठ नहीं देनी सही है, सही नंबर हो ही अल्लाह नंबर हुई। सही। अच्छा जी, भाई ने जी सारे रेट बता दिए। अच्छा, ये बड़ी भी तो संदी है, ये बड़ी बड़ी भी आपने वजन की ये बच्चा बच्चा सही है, उस नाल भी रहा था। अच्छा जी, माशाल्लाह ये भाई है। ठीक है, ये देख लें। ठीक है, इनसे मैंने ना सारे रेट ले लिए, मोबाइल नंबर भी इनका ले लिया, बकरियाँ इन्होंने दिखा दी हैं। बाकी जो भाई भी कांटेक्ट करेगा ना इंशाल्लाह मज़ीद भी भाई रियायत करेंगे, और वीडियो में उसी दिन अपलोड करता हूँ। ठीक है, तो जिस दिन बनाता हूँ उसी दिन अपलोड करता हूँ, आपने कांटेक्ट इनसे करना है। बकरियाँ माशाल्लाह इनके पास प्यारी है, बच्चे भी बहुत प्यारे हैं, मुझे तो बहुत ही अच्छी लगी है। ठीक है, एक वो बच्चा और एक ये। ठीक है, ये बच्चा जो भी भाई लेगा ना ब्रीडिंग के लिए अगर लेना चाहता है ना, ये बहुत टॉप क्लास की चीज़ें हैं दोनों। तो मज़ीद अगर रखेंगे ना आपको बहुत दोनों फ़ायदा। बकरियां अगर किसी ने रखी जी तो 5,000 और कम 85 का जोड़ा। जी हो जी, 5-5 का जोड़ा हो 5-5 हज़ार रुपये मज़ीद डिस्काउंट कर दिया भाई ने। ठीक है, तो कहते हैं दोनों जोड़ी लोगे तो मज़ीद रियायत होगी। ठीक है, अब इससे बढ़कर ना और कुछ नहीं है। ठीक है, ये चेक करें भाइयों के पास। ठीक है, आप अक्सर बोलते हैं चरपाई वाले भाई के पास जाया करें, तो ये भाई हैं। ठीक है, ये सामने जो खड़े हैं। ठीक है,
तो इनकी बकरियाँ, ठीक है। बाकी ये जो सामने खड़े हैं दानी भी इनके साथ होता है, ये सारे एक साथ होते हैं माशाल्लाह। बकरियाँ बहुत प्यारी हैं इनके पास। ये बकरी मुझे सच बोलूँ तो ये मुझे अच्छी लगी है, साथ में ये दो बच्चे मुझे बहुत ही प्यारे लगे हैं। तो यूट्यूब चैनल को आपने सब्सक्राइब भी करना है, ठीक है, बेल आइकन को प्रेस करना है और वीडियो कंप्लीट देखा करें यार। वीडियो आप लोग कंप्लीट नहीं देखते ना फिर चस नहीं आती। बकरियाँ माशाल्लाह सब प्यारी है। वो भी तो सन ये पैरा थी जड़ी बदी हुई है। हाँ जी, इस तरह की रेट है इस नाल चिट्टी बच्ची है, किड़ी चिट्टी। वो बैठी थी मंजी थले। हाँ सही सही सही, चरपाई तला जड़ी है। दो मावां धियां दा 70,000 होवे। माशाल्लाह सही है जी, बड़ी पट है। और ये देखें 70,000 रुपये मांग रहे भाई, ठीक है। तो ये लाल वाली के गबन है बच्चे है ना, लाल वाली बच्चे है, वो लाल वाला बच्चा है, वो लाल। अच्छा सही है, वो छोटा लाल बच्चा। ध्यान में वो जैसी वीडियो में राइट आ दे लोग दरअसल भी कैमरा में सारे लाना, लोग दरअसल भी देखने नवाना देखते हैं। आधे दूध वाली बकरी सोनी बकरी उस हवाना चेक कराओ जी, हसरती बकरी का बच्चा ही चेक कराओ। हवाना खोलो जी जैक भाई। अच्छा जी, बकरी माशाल्लाह बहुत ही प्यारी है। अभी हवाना भी दिखाते हैं आपको, ठीक है। तो फिर माशाल्लाह ये चेक करें, ठीक है। ये देखें दूध माशाल्लाह अच्छा है जी। पहली बार फर्स्ट टाइम और पाठे साथ। अच्छा सही है जी, देखो मुंह दोंदी पाठने हों दो दांत हाँ जी, ठीक सही सही माशाल्लाह अच्छा है जी। बाकी शाइनिंग भी अच्छी है, सही है। नहीं पाठे ना खून वाली। हाँ जी, ना शाइनिंग है माशाल्लाह, नज़र आंदे रखी थी शाइनिंग है, खूबसूरत चीज़ है माशाल्लाह। बच्चा इसका आपको दिखाता चलूँ, ये लाल वाला बच्चा है जी इसका, ठीक है। ये भी आप देख लें, ये भी माशाल्लाह बहुत ही प्यारा है। ये चेक करें, ठीक है, खूबसूरत चीज़ है। तो भाई के पास आज ना माल माशाल्लाह बहुत ही प्यारा है, ठीक है। इसका रेट तो दसे नहीं दसे, इसका रेट लाला है जो मंडी में मंगसा है एकदा, मंडी में एकदा पाठे ना जी। अगला अपनी मर्जी नाल ही लासी, सही है। फाइनल अगर तुसां दी वीडियो तो किसी ने राब्ता किया, सही है। फाइनल बकरी देनी है 90,000 90,000 रुपये। उस से कोई 10,000 कोई 5,000 नहीं 20,000 की कंसेशन माशाल्लाह। दोंदी पाठे अगा बकरी लांदी है 8 तो 9 सू 10 सू तक, बिल्कुल ये पहला सूआ सुई है। सही है। ये कोई रख के ने तो इंशाल्लाह आते ने सियाने समझना होवे ते लवी शह चा कर हाँ मार जी, निकाल। बिल्कुल बिल्कुल। ये अगा इंशाल्लाह 5-6 सू आराम नाल तुसां कोल गुजारसी। जी, ये हुण दोंदे दंद भी चढ़ दिए ते हवाना इस इत्थे वे ना माशाल्लाह शे सोहनी है। ये दुधाली पाठ ने सही सही, ये भी अपने एरिया दी चलना वाली पाठे। गर्मियां सर्दियां में इसका परेशानी कोई नहीं, बिल्कुल बीमार ना होवे कमजोर ना, हर शह खाना बिल्कुल। वो भी खासी ते अपना हर शह जड़ा अपना इलाके दे दरख्त ने, देसी तूत हो गया, तमन हो गया, हर चीज़ गरंडा हो गया, जी चीज़ चढ़सी खासी चराई लिए सही सही। हर माल साढ़े को चराई वाला होंगे, लेकिन पंजाबी बकरियां किले ते भी खांदियां बिल्कुल, कोई शक नहीं इसमें। अच्छा जी, भाई ने माशाल्लाह सारे जानवर दिखा दिए माशाल्लाह। पठ बहुत ही प्यारी है, रब्ता आपने करना है, मज़ीद भी ये डिस्काउंट करेंगे, ठीक है। ये भाई हैं सामने जो खड़े हैं, ठीक है, इनके साथ ये वाले भी होते हैं, ये जो चादर वाले ये भाई हैं, ठीक है। तो मज़ीद ये कहते हैं जी हम मज़ीद भी कंसेशन करेंगे। तो जिस भाई कुछ हाँ नवीद तो आदि नहीं वीडियो शूडियो, नवीद नाम है भाई का, ये दोनों साथ होते हैं। बाकी ये भाई भी होते हैं, नंबर इन्होंने दे दिया सारा इंशाल्लाह। बाकी जो भाई भी कॉन्टेक्ट करेगा मज़ीद रियायतों की, यकीन जाने मैं अपनी बात करूँ ना तो ये जो बच्चा है तो ये मेरे दिल से ना जाता ही नहीं है। ये बहुत ही प्यारी बच्चे है, ठीक है, खूबसूरत चीज़ है, बहुत ही प्यारी चीज़ है। तो ये जितने भी जानवर हैं ना भाई के पास बहुत ही प्यारे हैं, जिस भाई को भी चाहिए मिलेंगे। बाकी इंशाल्लाह सामने बाबा के पास भी जाने की कोशिश करूँगा, तो इनकी वीडियो अलग अपलोड होगी। तो इंशाल्लाह जो भाई भी कॉन्टेक्ट करेगा मज़ीद रियायत भी उनको मिलेगा। अच्छा जी, इस तरफ भी हम बाबा के पास माशाल्लाह बकरियां छोटी है, ज़ीरो साइज़ बकरी हैं, ठीक है। ये एक बकरी है लंबे कान वाली बकरी, ठीक है। ये देखें साथ में ना 2 बच्चे हैं, ये चेक करें आप, इसके साथ 2 बच्चे हैं, लंबे कान वाली है बकरी, कमज़ोर भी है, ठीक है। तो बाकी अभी देखते हैं क्या सीन है। मुझे तो बूढ़ी लग रही है, बाबा वो जा रहा है, ठीक है। तो ये अभी अगर आएगा तो फिर देखते हैं। माशाल्लाह एक और बकरी है, बहुत ही प्यारी बकरी है, खूबसूरत बकरी है, देखने में तो अच्छी है, बाकी पता नहीं अब ये क्या सीन है। बच्चे तो 3 लग रहे हैं साथ में। बाबा जी क्या हाल है, ठीक हो, खैर खरीदते अच्छे हो। इस बकरी में कितने बच्चे हैं? 2 बच्चे। 2 बच्चे हैं। इसका रेट क्या है? 90,000 रुपये। मोबाइल नंबर बोलो अपना। 036 7858 551। दूध अच्छा है इस तरह? बहुत अच्छे हैं, हवाना चेक करा दो, बिल्कुल चक्का वरी 2 बच्चे माशाल्लाह सही है, माशाल्लाह अच्छी है, दिखने में बकरी बहुत अच्छी है माशाल्लाह जी। अभी हवाना इसका चेक करेंगे, साथ में 2 बच्चे हैं, रेट भी इन्होंने बता दिए,
ठीक है, सही है जी, सही है, सही है। दांत भी दिखा दिए इन्होंने। तो अभी माशाल्लाह चेक करते हैं जी। ये माशाल्लाह ये चेक करें जी, ठीक है। माशाल्लाह हर लिहाज से बकरी अच्छी है। बकरी के ऊपर शाइनिंग भी है, ठीक है। मेन चीज़ जो होती है शाइनिंग होती है, चमक होती है। जिस जानवर के ऊपर चमक हो, जानवर दिखने में अच्छा होता है फिर, ठीक है। अंदर से भी स्ट्रॉन्ग होता है माशाल्लाह। अच्छा है, चेक कर लें, ठीक है। बहुत खूबसूरत चीज़ है। साथ में 2 बच्चे भी हैं, ठीक है। तो बकरी की एज भी ज़्यादा नहीं है, ठीक है। बकरी की एज भी कम है माशाल्लाह। खूबसूरत चीज़ है। इस नाल की है बाबा, चिटी बच्ची है, सही है। वो सफ़ेद बच्ची इसके साथ है जी। ये छोटी सी पट है, दोंदी पट है माशाल्लाह, सही है जी। छोटी 0 साइज़ पट है जी। इसका क्या रेट है? 55,000 रुपये जी। सस्ती बकरी आ गई, ठीक है। जी बिल्कुल 55,000 रुपये। और दूध का है, दूध सही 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 55,000 रुपये, सही है जी। बिल्कुल पट है, ठीक है। इसका इन्ना तला दूध शुद्ध है या केसी ने दूध है? वो बच्चे वगैरह क्या रेट है उसका? 60,000 रुपये। और इसका? 2 बच्चे क्या रेट है? ये 2 बच्चे बकरी 1,20,000। ये बड़ी तक है एक भी उम्र की उसकी 3 वारी हुई है, सही है, सही है। तो इसका भी 1,20,000 रुपये मांग रहे। नस्ल के लिहाज से अच्छी। नर मादी है, 2 मादी है? नर मादी है जी माशाल्लाह, ठीक है। हवाना वैसे ही चेक कर लेते हैं माशाल्लाह। दोस्तों थनों के लिहाज से अगर चेक किया जाए ना, काफ़ी इसके लंबे थाने, ठीक है। खूबसूरत चीज़ है। चाचा का नंबर भी मैंने ले लिया, जिस भाई को भी चाहिए, ठीक है, कांटेक्ट आपने करना है। ये चाचा हैं, ठीक है। इनका माल है, ये डेली ना मनसरा मंडी आते रहते हैं, हर मंडे को। इनके पास माशाल्लाह जानवर अच्छा है, बहुत ही प्यारी प्यारी चीज़ें। ये चेक करें आप, ये मैं अभी चेक करता हूँ। पट्ठा है, पट्ठी है। इसका क्या रेट है? इसका 40,000 रुपये, सही हो गया। ये माशाल्लाह ये भी खूबसूरत चीज़ है, ठीक है। इन्हें देखिए क्या रेट है इन्होंने? इसका रेट दसो ना। 45,000 सही है। उसका 30,000 रुपये जी, ठीक है। मैंने कॉन्टैक्ट नंबर इनसे ले लिए, ठीक है। जिस भाई ने भी लेनी हो रब्ता करें इनसे ना। माल आपको 24 घंटे मिल सकता है, ठीक है। जब आपका दिल करे इनसे माल आप ख़रीद सकते हो। तो बाकी दूध वाली बकरियां आपको मैंने दिखा दी हैं दोस्तों। ये आप चेक कर सकते हैं कि मंडी लगी हुई है माशाल्लाह। मज़ीद भी मैं कोशिश करता हूँ, सामने एक भाई के पास बकरा या बकरी बहुत ही प्यारी है, वो भी आपको चेक करवाता हूँ। ये बकरी है जी, दिखने में माशाल्लाह बहुत ही प्यारी है, खूबसूरत चीज़ है। उसका तो क्या रेट है इसका? 70,000 सही, 70,000 रुपये मांग रहे। ये चेक करें, खाली है ना? खाली बकरी है, 70,000 रुपये, ठीक है। ये चेक करें माशाल्लाह। अगर देखा जाए ना दोस्तों, जो भाई भी रखे सस्ती मिल जाए ना। इसके लिए जो नीचे जगह खवाने से ही पता चलता है कि सही दूध वाली बकरी है, लेकिन रेट इसका बहुत ज़्यादा है, ठीक है। चेक करें माशाल्लाह से। ये बकरी है जी, ये चेक करें, ठीक है। अभी रेट पूछेंगे भाई से। उसका तो क्या रेट है इसका? हाँ जी 60,000। बच्चा भी है नाल खाली, ठीक है। खाली बकरी है, 60,000 रुपये मांग रही है। इसका भी रेट हाई है, ठीक है। बहुत हाई रेट है इसका भी। अभी और भी चेक करेंगे, ठीक है। ये है अभी भाई चेक कर रहे हैं, ये चेक करें, ठीक है। ये बकरी है, इसका तो क्या रेट है घर साहब इसका? 45,000 रुपये। चंगे जी, 45,000 रुपये कारी साहब मांग रहे ये। तो अभी और भी देखेंगे, जिस तरह अच्छी बकरी नज़र आई इंशाल्लाह आपको दिखाता चलूँगा। बच्चे इसका क्या रेट है? 50? ओ जियो मंडी चढ़ी दियो। 50,000 रुपये भाई इसका मांग रहे हैं, ठीक है। बाकी इसके पास भी चेक करते हैं। दूध आली भी है ना खान? सारी दूध आली है। इस तरह कितना दूध है? 2 टाइम 2.5 किलो। हाँ खट रहे हो। अभी चेक करेंगे जी। थैली काटा बस, थैली लाई मोड़ के आप ज़्यादा। ये देखें कितना है? 80,000 रुपये। 80,000 रुपये मांग रहे हैं। दूध इतना नहीं है, ठीक है। ये चेक करें, इतना दूध नहीं है, लेकिन 80,000 रुपये मांग रहे हैं। बकरी बड़ी है, सही है भाई। क्या रेट है इसका? 65,000 रुपये। 2.5 किलो इस तरह भी है, सही। और कराइए चंगे हो। क्या रेट है इसका? ना अच्छा, दूध अच्छा है? खोल ना दे, चेक कराना।
बच्चे ना देने लोगों की ख़राब करना है ये माशाल्लाह जी। हाँ सही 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 माशाल्लाह जी। दूध अच्छा है, बकरी दिखने में भी अच्छी है। भाई कह रहे ये देख भाई कह रहे जी बच्चे साथ में नहीं दूंगा। ठीक है तो नंबर बोल अपना 1855 व्हाट्सअप नंबर है। सही है जी, नंबर है इसका, नोट कर लें। काफ़ी तेज़ बोला, मुझे भी समझ नहीं आया लेकिन खैर कोई इशू नहीं। ये बच्चे कितने हैं इससे बच्चे कहा रहे हैं नाल आने से नहीं वो है चीज़ सुथरी है। बच्चे तू आना डिमांड ज़्यादा हो इससे। अच्छा ना बच्चे नाल बेचनी है सी माशाल्लाह। बहुत ही खूबसूरत चीज़ है यार, रखी रखाई हुई चीज़ है, खूबसूरत चीज़ है। इस भाई की है। ठीक है बाकी रेट इन्होंने बता दिए, कॉन्टैक्ट नंबर इन्होंने बता दिए। जिस भाई को चाहिए उन्हें इनसे रब्ता करना है आपको। वीडियो एंड तक देखा करें, कंप्लीट देखा करें। ठीक है एंड तक आप देखोगे, कंप्लीट देखोगे तब चस आएगी, वैसे मज़ा नहीं आता। ठीक है अच्छा जी एक और ख़ूबसूरत बकरी, बड़ी बकरी है। ठीक है ये आप चेक करें। ये अभी रेट पूछते हैं भाई से, क्या रेट है? 85,000। बच्चे ना लें, दूध चेक करा दे, कितना दूध है चेक कराओ। 85,000 दो बच्चों वाली बकरी जी। इसका कॉन्टैक्ट नंबर लाजमी देंगे। ठीक है अभी चेक करते हैं क्या सीन है। ये देखें जी। ठीक है ये दूध है 85,000 रुपये भाई मांग रहे हैं। उस तो खीरी दोंदी चौगी कितनी है? पूरी है दाना ते नंबर में लगते चलो तुम बनो फिर अपना नंबर बोले हो। बकरी जब तक आप चेक करें माशाल्लाह दोस्तों बहुत ही प्यारी बकरी है। ठीक है ये चेक करें, ब्लैक कलर में, लंबे कान, दूध भी काफ़ी हद तक अच्छा है। बच्चे की 2.5 महीने गबड़ भी है। नंबर बोला अपना 0319534328 कितना दो टॉप क्लास ब्रीडर चेक करें जी। ये देखें ब्रीडर आपको चाहिए था ये ले। अभी रेट इससे पूछेंगे चाचा से। माशाल्लाह बहुत ही हैवी किस्म का बकरा है, सही रखा हुआ नहीं है। ठीक है लेकिन चीज़ बहुत प्यारी है माशाल्लाह, टॉप क्लास की चीज़ है। ठीक है चाचा इसका क्या रेट है? 1,20,000 रुपये जी। ये चेक करें माशाल्लाह खूबसूरत चीज़ है। ठीक है जितनी तारीफ़ की जाए उतनी कम है, बहुत टॉप क्लास की चीज़ है। ठीक है तो अभी देख लें मंडी में माशाल्लाह कितनी ज़्यादा रश है, ये आप चेक करते जाएं। ठीक है आज माल उतना नहीं सेल हुआ, क्यों नहीं हुआ बताता चलूँ आपको कि महंगाई बढ़ती जा रही है और कस्टमर बहुत कम है। ठीक है तो वीडियो में ज़्यादा लंबी नहीं करूँगा दोस्तों, लेकिन आप सबसे एक ही गुजारिश है कि वीडियो कंप्लीट देखा करो। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिया करो। चैनल आप सब्सक्राइब करके वीडियो नहीं देखते हो ना, यकीन जाने बहुत ज़्यादा डीमोटिवेट होता हूँ। अब ना बहुत से भाई ऐसे हैं जो कि मंडी में जानने भी लग गए हैं, तो आप लोगों की वजह से मैं आता हूँ वीडियो बनाता हूँ, लेकिन आप लोग वीडियो कंप्लीट नहीं देखते तो दिल ना फिर क्या बोलूँ। अभी इंशाल्लाह मज़ीद भी चेक करें। इन्हें दोनों की रेट है सादो की रेट है ना दोनों भाई हज़ार सही। बकरा माशाल्लाह बहुत प्यारा है, चेक करें दोस्तों। वीडियो के ज़्यादा लंबा नहीं करेंगे जी। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो भी आपको पसंद आई होगी। दुआओं में आपने याद रखना है, यूट्यूब चैनल को आपने सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को प्रेस करना है। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अल्लाह हाफ़िज़।